والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين أما بعد رمضان المبارک کی آمد آمد ہے, چند دن باقی رہ گئے ہیں. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول مبارک یہ تھا, ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ شعبان کے مہینے میں رمضان کا تذکرہ کثرت سے کرتے تھے, ایک تو توجہ دلانے کے لیے تاکہ لوگوں کے ذہن میں ہو کر اگلا مہینہ رمضان کا ہے, اور دوسرا ذہنی تیاری کے لیے. بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو عملی تیاری بھی کرتے تھے. ایک تو تذکرہ ہے نا, رمضان اور عملی تیاری کرو, اور حضور کی عملی تیاری کیا ہوتی تھی کہ کثرت سے روزے رکھتے تھے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رمضان المبارک کے علاوہ اور کسی مہینے میں اتنی کثرت سے روزے حضور نہیں رکھتے تھے جتنے شعبان میں رکھتے تھے. یہ اس کو یوں سمجھ لیجیے کہ عملی تیاری بھی ہوتی تھی تاکہ ماحول بن جائے, مزاج بن جائے. تو رمضان کی تیاری, یہ رمضان کا تقاضا بھی ہے, جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ بھی ہے. لیکن رمضان کی اصل تیاری کیا ہے؟ رمضان کی جو مخصوص عبادات ہیں اس کے لیے آدمی ذہنی طور پر تیار ہو اور اپنے معمولات میں رد و بدل ابھی سے ذہن میں رکھ لیں. رمضان میں ترتیب بدل جاتی ہے, کھانے پینے کی بھی, اٹھنے جاگنے سونے کی بھی, اور باقی معمولات بھی. ایک مسلمان کی باقی 11 مہینے کی ترتیب اور ہوتی ہے اور رمضان کی روٹین اور ترتیب اور ہوتی ہے. پہلے سے آدمی ذہنی طور پہ تیار نہ ہو تو دقت آتی ہے. انسان کو ذہنی طور پہ پہلے تیار ہونا چاہیے کہ میری کھانے پینے کی ترتیب بھی بدلے گی, سونے جاگنے کی ترتیب بھی بدلے گی, اور باقی معاملات بھی میرے تبدیل ہوں گے. تو ذہنی طور پہ آدمی کو تیار رہنا چاہیے. اور رمضان کی جو مخصوص عبادات ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھانے کے لیے خود کو تیار کرنا چاہیے. رمضان کی سب سے بڑی بات تو روزہ ہے. اللہ رب العزت نے روزہ فرض کیا ہے, کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ تم پہ روزے فرض کیے گئے ہیں, تم سے پہلے لوگوں پر بھی تھے, تم پر بھی ہیں. یہ روزہ کیا ہے؟ کھانا پینا اور خواہشات کا پورا کر روک دینا. اس کو پہلی امتوں پہ ان کا دورانیہ زیادہ تھا, تقریباً رات کو سونے سے شروع ہو کر اگلے دن مغرب تک سحری نہیں ہوتی تھی. ان کا روزہ شروع ہوتا تھا رات جب بھی سوئیں سونے کے ساتھ روزہ شروع ہو جاتا. ہمیں اللہ پاک نے سہولت دی, رات کو روزے سے نکال دیا. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے بہت سے معاملات میں اللہ رب العزت نے ہمیں سہولتیں دی ہیں. پہلی امتوں کے احکام سخت تھے, ہمارے حال نرم ہوئے ہیں. ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ رات کو روزے سے نکال دیا. اب رات روزے کا حصہ نہیں ہے. روزہ شروع ہوتا ہے کب؟ صبح طلوع فجر سے. قرآن پاک میں حکم ہے کہ کلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر. طلوع فجر تک, پاؤ پھٹنے تک, اس کو ڈان کہتے ہیں, اس وقت تک آپ کھا پی سکتے ہو. سحری کی ایک فرق اور ذہن میں رکھے, سحری کی اجازت نہیں دی, سنت قرار دیا. ایک دن کا مرضی ہے سحری کھا لو نہ, تو لمبا روزہ رکھ رکھتا ہو نہیں. سحری سنت ہے. تب یہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ضروری تو اس درجے کا نہیں لیکن سنت قرار دیا ہے. اجازت نہیں دی, سنت کرا دیا, کھاؤ پیو حکم دیا. تو یہ ایک عبادت روزے کی ہے. اور روزے میں صرف کھانا پینا نہیں, میں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول نقل کیا کرتا ہوں ہمیشہ. ہمارے روزہ تین قسم کا ہے,
ये क्या है, खाने पीने का और शर्मगाह का रोला, ये तो हम सारे रखते हैं, बाकी सारे काम चल रहे हैं, ये दो काम रुके हुए हैं, ठीक है, रोज़ा हो जाता है। लेकिन असल रोज़ा जो है ना, वो पूरे बदन का रोज़ा है, आँखों का भी रोज़ा, ज़ुबान का भी रोज़ा, हाथों का भी रोज़ा, पाँव का भी रोज़ा, दिल का भी रोज़ा, हाथ से को गलत काम नहीं करना, पाँव से गलत काम की तरफ नहीं जाना, ज़ुबान से वो गलत बात नहीं करनी, आँखों से को गलत चीज़ नहीं देखनी, कानों से पूरे बदन, असल पता है असल रोज़ा मकसूद क्या है, बदन का रोज़ा, जिस्म के सारे अज़ा का रोज़ा, कि आदमी कोई गलत काम ना करे। हम दुनिया में मना है, लेकिन रमज़ान में तो बहुत ज़्यादा ख्याल करना चाहिए कि जिस्म के तमाम अज़ा का रोज़ा, सिर्फ पेट और शर्मगाह का नहीं, आँखों का भी, नाक का भी, कान का भी, हाथों का भी, पाँव का भी। एक उससे अगला रोज़ा कहते हैं, वो कहते हैं वो हर आदमी के बस की बात नहीं, वो खसुल खवास लोगों का, कि दिल का रोज़ा, के दिल में भी किसी और चीज़ का ख्याल ना आए, ये सूफिया का रोज़ा, अल्लाह की याद से एक लम्हा भी गाफिल ना हो, और दिल में भी, खैर ये हमें अल्लाह पाक दरमियान वाला ही दे दे तो बड़ी मेहरबानी है, दरमियान वाला रोज़ा अल्लाह पाक हमें अता फरमा दे तो बड़ी बात है, कि वरना होता ये है कि हम रोज़ा तो होता है लेकिन माप तोल में कमी कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, धोखा दे रहे हैं, फ्रॉड कर रहे हैं, गालियाँ दे रहे हैं, पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं। तो ये रोज़े की तैयारी है कि अपने आप को आदमी रोज़े के SOPs का पाबंद है, रोज़े के अपने SOPs हैं, नबी करीम सरफ़ में इरशाद फरमाया रोज़ा ढाल है, अस्सौम जन्नत ढाल है, इसके ज़रिए आदमी गुनाहों से बचता है, यानी रोज़ा भी बस औकात आदमी को यार रोज़े से छोड़ो क्या कर रहे हो, ढाल बन जाता है। बहुत से कामों में रोज़ा क्या बन जाता है, ढाल बन जाता है, यार रोज़ा है, ये काम नहीं करो तो अच्छा है, ये एक तो रोज़ा है। दूसरा रमज़ान मुबारक में कुरान पाक के साथ हमारा जोड़ ताज़ा होता है, कुरान पाक के साथ हमारा, यानी हम चार्ज होते हैं रमज़ान में कुरान पाक से, के लिए क्या होते हैं, चार्ज हो जाए, चार्जिंग हो जाती है हमारी, कुरान पाक सुनना पढ़ना, जितना भी ज़्यादा पढ़ सकते, कम से कम तरावीह तो पढ़ें, तरावीह में कम से कम कुरान पाक एक दफ़ा तो सुने, हाफिज़ एक दफ़ा पढ़े, बाकी सुने, और भी जितनी दफ़ा जनाब नबी करीम सलम तो उनका तो कुरान पाक पढ़ने सुनने का मामूल ही बहुत मुख्तलिफ था। हमें मैं अर्ज़ किया करता हूँ कि हुजूर का यौमिया मामूल था, सारा साल रात का एक हिस्सा, सुल से लैल उमुल मोमिनीन फरमाती हैं रात का तीसरा हिस्सा, अगर 9 घंटे की रात है तो 3 घंटे कुरान पाक पढ़ने में गुजरते थे, नमाज की हालत में वज़ू करके खड़े हो जाते थे, खड़े पढ़ रहे हैं। तो ये अब सारा साल तो हमारे बस की बात थी, अल्लाह पाक ने कुरान पाक में पढ़ा आले माल पसो पता माले, एक साल सहाबा पर भी ये बात थी कि रोज़ाना उठ के रात को कुरान पढ़ना है, सुलह से लनिसफ और सुलह सहु, लेकिन फिर अल्लाह ने मुझे, मैं जानता हूँ तुमसे होगा नहीं, आलिम आलम तो सो फता बालिकू, अगर मुझे बना है तो कर नहीं सकोगे, इसलिए ये कहा कि फ़ख्र व बात असर, जितना पढ़ सकते हो उतना तो पढ़ो ना, ये भी सहूलत दी। पहले तो क्या था अदीरा तीसरा हिस्सा, फिर खुद ही कह दिया आलिम आलम तो सो, मुझे पता है तुम कर नहीं सकोगे, इसलिए फता बालिक फ़क्र व बात तयसर मिनल कुरान, ये आम दिलों में हुक्म है, कुछ ना कुछ पढ़ा करो, कुछ ना कुछ पढ़ा करो यार, ये रूटीन में कुरान पाक की तिलावत पढ़ना और सुनना होना चाहिए। रमज़ान में मैं मेरी बात अर्ज़ करने लगा ये है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत रमज़ान में 1 घंटा 1.5 घंटा हमें तरावी में खड़ा करके हुज़ूर की सुन्नत के साथ जोड़ देते हैं, सारा साल तो हमसे नहीं होता, तो तरावी के ज़रिए हम जनाब नबी करीम की क़याम लैल की सुन्नत के साथ जुड़ जाते हैं। रमज़ान में 1 महीना 1.25 घंटा 1.5 घंटा खड़े होते हैं, 24 दिन 25 दिन 27 दिन, तो हुजूर नबी करीम की सुन्नत मुबारक के साथ हमारा जोड़ जुड़ जाता है, तो ये भी बहुत बड़ी अल्लाह की रहमत है।
तो पहला इबादत का रोज़ा है, दूसरा कुरान पाक की तिलावत है, तीसरा रमज़ान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो ख़ास इबादत है वो अल्लाह के रास्ते में खर्च करना। आम दिनों में भी सवाब की बात है, लेकिन रमज़ान में 70 गुना बढ़ जाता है। हर नेकी का सवाब रमज़ान में बढ़ जाता है 70 गुना। ये तीसरी बड़ी इबादत रमज़ान की अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करना, और अबा पे, मसाकीन पे, यतीमों पे, रिश्तेदारों पे, मालेदारों पे, मुस्तहकीन पर ख़र्च करना, इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसमें इजाफ़ा कर देते, रेट बढ़ा देते हैं 70 गुना। वहाँ हमारे मुहद्दिसीन फरमाते 70 गुना किसका? आम दिनों में रेट क्या है? 10 गुना। आम दिनों में नेकी का अजर का रेट क्या है? 10 गुना। ये रमज़ान में जो 70 गुना है, ये एक गुना का 70 गुना है या 10 का 70 गुना है? 10 का आम रेट का 70 गुना है। ये कितना बन जाता है? 700। ये अल्लाह पाक की तरफ ख़ास हिदायत है। तो ये रमज़ान से पहले ख़ुद को अपने मामूलात के हवाले से, अपनी रूटीन के हवाले से, अपने अवकात के हवाले से आप भी ज़हन के ऊपर तैयार रहना चाहिए, ताकि रमज़ान का कोई दिन, कोई लम्हा खाली ना गुजरे किसी न किसी काम पे, रोज़े में, कुरान पाक की तिलावत में, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने में, ज़िक्र अज़कार में, दुरूद शरीफ़ में। ये रमज़ान की तैयारी हमें पहले से करनी चाहिए। मैं एक बात दिल लगी के तौर पर किया करता हूँ, तैयारी तो हम भी करते हैं, फिर हमारी तैयारी होती है राशन की, सप्लाई लाइन कायम रहेगी। हम रमज़ान से पहले पूरी सप्लाई लाइन चेक करते हैं, पराठे मिलेंगे, नहीं मिलेगा तो थोड़ा होगा, पकौड़े होंगे, ये सारी तैयारी हमारे रमज़ान से पहले मुकम्मल होती है, ताकि रमज़ान में कोई सप्लाई में दिक्कत न पेश आए। ठीक है, कोई अर्ज की बात नहीं, लेकिन असल तैयारी ये नहीं है। असल तैयारी वो है अपनी टाइमिंग, अपने अवकात, अपने मामूलात पर आदमी नज़रसानी करे, और रमज़ान मुबारक के दिन, महीने को 29 का है या 30 का है, ज़्यादा से ज़्यादा खैर के कामों में सर्फ करने की कोशिश करें, ताकि हमारी धुलाई अच्छे तरीके से हो जाए, अगले साल का आगाज़ बेहतर अंदाज में कर सकें। अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।